अस्सलाम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं। अच्छा, मेरे पास फोन जावा के चिक्स भी आ गए हैं। फोन जावा रेडी टू ब्रीडर पेयर भी आ गया है। आइए मैं आपको दिखाता हूँ ये पेयर। ये फर्स्ट ब्रीड के लिए फुल तैयार पेयर है। ठीक है, इंशाल्लाह इसका डीएनए भी आपको मिल जाएगा मेरे से। ठीक है, और इसके अलावा मेरे पास 4 से 5 चिक्स भी अवेलेबल हैं फोन जावा के। ठीक है, ये देखें जी, फोन जावा के ये चिक्स पड़े हुए हैं। किसी भाई को चाहिए होंगे फोन जावा के चिक्स मिल जाएंगे। ठीक है, ये 4 पीस हैं। इनकी एज तकरीबन 3, सवा 3, 3.5 मंथ है। ठीक है, 3, 3.5 माह के ये बच्चे हैं फोन जावा के। 4 बच्चे इस टाइम अवेलेबल हैं। जिस भाई को चाहिए मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 030842205222। अल्लाह हाफिज़।